टाटा सिग्ना BS4 है भाई। इसका वायरिंग जल गया है। लगभग गाड़ी 100-150 किलोमीटर दूर थी ब्रेकडाउन में, हमने अभी वहाँ से स्टार्ट करके लिया है। ये पूरा मीटर का वायरिंग जला है, यहाँ से लेके पूरा फ्यूज़ बॉक्स तक गया है। और ये अभी हमने रिपेयर करना है। इधर देखिए, रिपेयर करके उसके बाद में देखते हैं क्या होता है। और तो गाड़ी तो कंप्लीट ही हो जाएगा फ़िलहाल, बस